कमिश्नरेट की ओर से महिला शक्ति आत्मरक्षा की निशुल्क प्रशिक्षण कार्यक्रम के तहत शास्त्रीनगर स्थित राष्ट्रीय शिक्षण संस्थान की छात्राओं ने आत्मरक्षा के गुर सीखे। इस मौके पर छात्राओं में जबरदस्त उत्साह देखने को मिला। कार्यक्रम में एससीपी सुनीता मीना भी छात्राओं के जज्बे को देखकर मनोबल बढ़ाती नजर आई। इस मौके पर अन्य महिलाओं से छात्राओं को खुद की सुरक्षा के लिए तैयार रहने के बारे में भी बताया गया। छात्राओं ने जहां सप्ताह भर में आत्मरक्षा के गुर सीखे, वहीं उसका जबरदस्त प्रदर्शन भी किया। कार्यक्रम को लेकर छात्राओं ने अपने विचार भी व्यक्त किए। इस अवसर पर महिलाओं के अधिकार और कानून और महिला हेल्पलाइन के बारे में भी जानकारी दी गई। रोजाना बस में जाना आना सब जगह लेना कुछ होता नहीं है, इसलिए हमने ये सीख के हमें बहुत अच्छा लगा। आपका बहुत धन्यवाद। ये सीखने के बाद हमें अब खुद ही सुरक्षित महसूस होता है कि अगर आप कुछ भी हुआ तो हम कुछ भी कर सकते हैं। हम उसका सामना खुद अपनी टेक्निक से सीख सकते हैं, इसलिए थैंक यू। छात्रों को बताया गया है कि वे किसी से भी कम नहीं है। हर परिस्थिति का मुकाबला करने के लिए खुद को तैयार रखें। प्रशिक्षण के बाद स्कूल में उसके अभ्यास करने को लेकर जानकारी दी गई। डेमो के दौरान छात्राओं ने आकस्मिक संकट के दौरान छेड़खानी या दुर्व्यवहार करने वाले को किसी भी तरह से सबक सिखाए जाने की बात और बचाव के बारे में जानकारी दी। कार्यक्रम में शिक्षण संस्थान की सुनीता जैन, पुलिस इंस्पेक्टर ममता शार्दुल समेत अन्य महिलाएं और छात्राएं भी मौजूद रही। उल्लेखनीय है कि जयपुर कमिश्नरेट की ओर से सभी इलाकों में स्कूल और कॉलेज समेत अनेक जगहों पर आत्मरक्षा को लेकर प्रशिक्षण चलाया जा रहा है। इससे महिला अपराधों में कमी आने की कोशिश के रूप में भी देखा जा रहा है। पत्रिका ब्यूरो रिपोर्ट। 2020 में पाठकों के सपने होंगे साकार। आप भी जीत सकते हैं घर और कार। पत्रिका रीडर्स फर्स्ट, पाठकों के लिए सुनहरा मौका, करोड़ों के लाखों पुरस्कार, 2 बेडरूम फ्लैट, फैमिली कार और सोने का नेकलेस। साथ ही हर पाठक को मिलेगा गारंटीड उपहार। आज ही अपनी प्रति बुक करें और अपना उपहार पक्का करें।